नस्ली बरादरी की वजारत और नेशनल इमरजेंसी मैनेजमेंट एजेंसी ने वीडियोज की सीरीज को बनाने के लिए मिलकर काम किया है ताकि हमारी बरादरियों को मालूम हो कि मुख्तलिफ आफात और हंगामी हालात की तैयारी करने के लिए क्या करना है और जब इनसे वास्ता पड़े तो इनसे कैसे निबटना है हंगामी हालात किसी भी वक्त कहीं भी पेश आ सकते हैं इनमें जल्जले सैलाब तूफान सुनामी आग और आतिश फशानी सरगर्मी शामिल है जब कोई हंगामी सूरत हाल पैदा होती है तो सिविल डिफेंस या इमरजेंसी सर्विसेज उन लोगों की मदद करने में मसरूफ होंगी जिन्हें उनकी सबसे ज्यादा जरूरत है लिहाजा ये जरूरी है कि आपके पास अपनी और अपने खानदान की देखभाल करने का मंसूबा हो इस वीडियो में बताया गया है कि जलजिला पेश आने की सूरत में क्या करना है न्यूजीलैंड को जल्जलों का खतरा रहता है जो ताकतवर और नुकसानदेह हो सकते हैं जल्जलों के बाद आफ्टर शॉक्स आ सकते हैं जो तवील मुद्दत तक जारी रह सकते हैं आप जल्जला आने की पेश गोई नहीं कर सकते लेकिन आप अपनी और अपने खानदान की हिफाजत कर सकते हैं जलजले से वास्ता पड़ने से पहले अपने घर पर इसके मुमकिन इस को कम करने के लिए उन सब अशिया को फिक्स करें या बांधें जो गिर सकती है जल्जले के दौरान आप जहाँ कहीं भी हो बैठे ढापे और रुके के उसूल पर अमल करें इसका मतलब ये है कि अपने हाथों और घुटनों के बल बैठ जाएं, अपने सर और गर्दन को ढांप लें, चाहे आप एक पनाहगाह में हो या ना हो और झटके बंद होने तक इसी हालत में रहें हम इसलिए बैठते ढांपते और रुकते हैं क्योंकि ऐसा करने से हम गिरने से बचते हैं हम उड़ती हुई या गिरने वाली अशिया के लिए एक छोटा हदफ होते हैं हमारा सर गर्दन और अहम आजा महफूज रहते हैं दरवाजों वाली राहदारियों से बचें क्योंकि ये घर के किसी दूसरे हिस्से से ज्यादा मजबूत नहीं होती और एक झूलता हुआ दरवाजा ज्यादा जख्मी कर सकता है बाहर ना भागे क्योंकि बाहर जाने से आपको गिरने वाली चीजों से टकराने का खतरा होता है जैसे कि गिरती हुई ईटे या शीशा अगर आपको नकल वा हरकत में माजूरी का सामना है तो कुर्सी या बिस्तर पर बैठ जाएं या जितना हो सके फर्श के करीब हो जाएं और अपने सर और गर्दन को ढांप लें या जितना मुमकिन हो नीचे झुक जाएं। अगर आप व्हीलचेयर या वॉकर इस्तेमाल करते हैं तो पहियों को लॉक करें खुद को ढांपें और रुक जाए अगर जलजिला एक मिनट से ज्यादा मुद्दत तक बरकरार रहे या इतना ताकतवर हो कि खड़ा होना मुश्किल हो तो अपना ग्रैब बैग पकड़ें और जितनी जल्दी मुमकिन हो किसी ऊंची जमीन पर चले जाएं या समंदर से दूर चले जाएं क्योंकि सुनामी का खतरा हो सकता है जल्जले के बाद बाहर ना भागें आपको फौरी तौर पर किसी इमारत को खाली करने की जरूरत नहीं है मासुवाए जब इसमें नुकसान होने की वाजत नजर आए या आप सुनामी इन खिला जोन में हो अगर पानी बिजली और गैस को बंद करने का मशवरा मिले तो उन्हें बंद कर दें अगर आपको गैस की बू आए या गैस निकलने की आवाज़ सुनाई दे तो खिड़की खोल दें सबको जल्दी से बाहर निकालें और अगर हो सके तो गैस को बंद कर दें अगर आप चिंगारियाँ टूटी हुई तारें या बिजली के निजाम में नुकसान के आसार देखें और मेन फ्यूज बॉक्स से बिजली बंद करना महफूज हो तो बिजली को बंद कर दें ऐसा हिफाजती लिबास पहने जो आपके बाजुओं और टांगों को ढांपता हो और मजबूत जूते पहने ताकि आप टूटी हुई अशिया से जख्मी ना हो कॉल करने के बजाय सोशल मीडिया या टेक्स्ट मैसेजेस का इस्तेमाल करें ताकि फोन लाइनें हंगामी कॉल्स के लिए दस्तयाब रहें अपने पालतू जानवरों को खतरात से बचाने और दूसरे लोगों की हिफाजत के लिए अपने जानवरों को अपने काबू में रखें जल्जले लैंड स्लैडिंग को मुतहरिक कर सकते हैं लिहाजा आपको लैंड स्लाइडिंग की इंतबाह अलामत का इलम होना चाहिए ताकि अगर आपको यह अलामत नजर आए तो आप तेजी से इकदाम उठा सकें ढुलवानों की निचली जानब जमीन के थोड़ा बहुत अपनी जगह से फिसलने चट्टानों पत्थरों के गिरने और जमीन के दरवाजे और खिड़कियां फ्रेम्स में और फ्रेम्स में फंसने और और दीवारों के दरमियान खला पर नजर रखें इसके अलावा इमारतों से बाहर फिक्सर जैसे सीढ़ियों डेक और बरामदों पर भी नजर रखें कि वो घर के बाकी हिस्सों से दूर हट या झुक तो नहीं रहे इसके अलावा जमीन सड़क फुटपाथ रिटेनिंग वॉल्स और दीगर सख्त सतहों पर दरारें और उभार बनने और दरख्तों रिटेनिंग वॉल्स पर फेंसेज के झुकने पर भी नजर रखें अगर लैंड स्लाइडिंग हुई है या आपको लगता है कि होने वाली है तो अपना ग्रैब बैग पकड़ें और वह जगह जल्दी से छोड़ दें और जिस इमारत में आप मौजूद हैं वहाँ से निकल जाए किसी भी हंगामी सूरत हाल के बाद सिविल डिफेंस और हंगामी खिदमत का मशवरा सुने और ऐसा कुछ ना करें जिससे आपकी हिफाजत को खतरा लाहक होने का खदशा हो या आपकी इमलाक को मज़ीद नुकसान पहुंचने का इम्कान हो अगर हो सके तो अपने पड़ोसियों को चेक करना और दूसरों की मदद करना याद रखें खास तौर पर वो लोग जिन्हें इजाफी मदद की जरूरत हो सकती है अपनी इंश्योरेंस का बाकायदगी से जायजा लेना यकीनी बनाए आपके घर और सामान के लिए इंश्योरेंस कवर होना जरूरी है ताकि आपको किसी आफत में नुकसान पहुंचने की सूरत में आपको अपनी जिंदगी मामूल पर वापस लाने में मदद मिल सके आपके पास इंश्योरेंस ना होने की सूरत में हालात को मामूल पर लाने में ज्यादा वक्त लगेगा और इस दौरान आप और आपके घर आने के लिए मजीद मुश्किल पैदा हो सकती है अगर आपके घर को नुकसान पहुँचा है तो जितनी जल्दी मुमकिन हो अपनी इंश्योरेंस कंपनी ऐसी रब्ता करें अगर आप किराएदार हैं तो अपने मालिक मकान और अपने सामान की इंश्योरेंस कंपनी से रब्ता करें हंगामी हालात की तैयारी और उनसे निपटने के बारे में मजीद मालूम के लिए डब्ल्यू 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 डॉट गेट रेडी डॉट पर जाएं। याद रखें अगर आपको हंगामी सूरत हाल में सरकारी खदमात से रबता करने की जरूरत हो और जुबान के सिलसिले में मदद की जरूरत हो तो आप एक मुतरज़िम की दरख्वास्त कर सकते हैं